सो गाइस, वेलकम टू आवर चैनल। आज का टॉपिक है ये जो है आपका साउंड का प्रॉब्लम जो है मैं फिक्स करने वाला हूँ। ठीक है, तो मेरा ऑलरेडी रिपोर्ट जा रहा है, ये रिपोर्ट भी आ रहा है। तो फिर ये देखो फाइल में पूरा एकदम ऑल डिलीट में कर लेता हूँ पहले इसको। तो पहले मैं कह देता हूँ कि आपका फ़ोन का जो हेडफोन जैक है उधर कुछ भी उल्टा सीधा मत करना। ठीक है, तो आपको सिंपली से एकदम 101% ठीक हो जाएगा ही। आपका सिस्टम में प्रॉब्लम है ये। ठीक है, आपको सेटिंग में आना है। सेटिंग में पहले आने के बाद अबाउट फ़ोन में आना है। ठीक है, अबाउट फ़ोन में आने के बाद जो आपका वर्जन है MIUI, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सिंपली इधर कोई अपडेट नहीं आएगा। ठीक है, आपको खुद से अपडेट देना पड़ेगा। ओके, तो 3 डॉट पे क्लिक करने के बाद डाउनलोड लेटेस्ट पैकेज, इसको क्लिक करके आपको अपडेट कर लेना है। अपडेट करके बाद आपका फ़ोन जो है रीस्टार्ट मार लेना है। उसके बाद आप देखोगे कि आपका साउंड का प्रॉब्लम नहीं आएगा। ठीक है, ये मैं 100% के साथ कह देता हूँ आप लोगों को। तो अगर आपका कोई प्रॉब्लम फिक्स भी हुआ है ना, तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।